शरीर आगे ढीला जो शरीर ढीला छोड़ो। ठीक है, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़ो। दूसरी साइड थोड़ा सा आगे लगे, आराम से नीचे रखिए, सर नीचे रखिए। उसको मोड़िए, नहीं सीधा रखो, नीचे वाला सीधा रखो। ठीक है, लंबी सांस लीजिए, सीधे हो जाइए। आराम से लीजिए। जो डिफरेंस था वो कम हो गया, उस वक्त था ज़्यादा, अभी थोड़ा कम हो गया और कम हो गया। शरीर बिल्कुल लूज हो गया, ठीक है। ठीक है, हो गया। तो कई बार पैर छोटा बड़ा होने की वजह से भी कमर में दर्द होता है, और जो कमर का हिप बोन है वो जो वेट लेता है वो